नमस्ते ऑल ऑफ यू। मैं हरवीर शर्मा, इंटरनेशनल योगा प्लेयर। सो कैसे हैं आप सभी? आई होप यू विल बी वेरी वेल। आप सभी स्वस्थ होंगे, निरोग होंगे, अपनी रेगुलर प्रैक्टिस आप करते होंगे। सो टुडे वीडियो प्रैक्टिस फॉर द सूत्र नीति। सो दिस इज द सूत्र नीति। ये मेरे पास सूत्र नीति है लाइक दिस। और इस सूत्र नीति को आपको क्या करना है कि यानी कि जो फर्स्ट वाला जो मोम वाला सिरा है उसको आपको ठंडे पानी में भिगोना है, और जो सूत्र वाला सिरा है उसको आपको गर्म पानी में भिगोना है। देन इसको सने सने आपकी नोस्ट्रिल के अंदर आपको इनहेल करना होता है। तो इससे आपको जो साइनस की समस्या है, आपको माइग्रेन की जो समस्या है, अनिद्रा की समस्या है, आपको यानी कि ईएनटी यानी ईयर नोज थ्रोट की जो भी समस्या है वो इन पे बेनिफिट करता है। तो आपके जितने भी जत्रु रोग हैं उनको भी बेनिफिट करता है। सो लेट वी स्टार्ट नाउ। कैसे इसको करना है, यू कैन सी मी हियर। सो दिस इज़ द कोल्ड वाटर। ये मेरे पास ठंडा पानी है। इसको मैंने सूत्र वाला जो किनारा है जिधर मोम लगा है उसको मुझे ठंडे पानी से भिगोना है, राइट। इसको ठंडे पानी से मैंने भिगोना है लाइक दिस। सेम जो दूसरा किनारा है सूत्र वाला, इसको गर्म पानी से भिगोना है। इसके अंदर मैंने गर्म पानी रखा हुआ है। सो इस प्रकार से इसको आप गर्म पानी में आपको भिगोना है लाइक दिस। अभी हम इसका अभ्यास करेंगे इस प्रकार से। आप खड़े होकर के या बैठ करके आपको ये अभ्यास करना है, जो भी आपको सूटेबिलिटी हो। इस प्रकार से सने सने आपकी नोस्ट्रिल के अंदर आपको इनहेल करना होता है और इसको रब करते हुए वापस निकालना है। सो हाउ यू कैन डू इट, इस प्रकार से आपने पकड़ना है इसको। देन यहीं से स्लोली स्लोली इनहेल करना है। सो हाउ यू कैन डू इट, इस प्रकार से देख लीजिए। पहले हम चेक करेंगे कौन सा नोस्ट्रिल चल रहा है। तो पहले हम लेफ्ट साइड से करेंगे इस प्रकार से। एंड स्टार्ट। इस प्रकार से आपको करना है। अभी हम इसी अभ्यास को दूसरी तरफ से सेम इसी प्रैक्टिस को करेंगे। इसको क्लींजिंग करना है। ये कोल्ड वाटर मेरे पास है। जैसा कि मैंने बताया था, सूत्र वाले किनारे को आपको साफ़ करना है इस प्रकार से। इसको साफ़ कर लीजिए। अभी हम दूसरी तरफ से इसको इनहेल करेंगे नोस्ट्रिल के अंदर, और सेम इसी अभ्यास को दूसरी तरफ से इसको साफ़ करना है अच्छे से। ये मेरे पास गर्म पानी है। इस प्रकार से आपको साफ़ करना है। ऐसे इसको साफ़ कर लिया। यस यस। यहाँ से साफ़ करने के बाद अभी हम इसी अभ्यास को दूसरी तरफ से करेंगे। यह आपने सेम सूत्र नीति लिया है। ये तकरीबन 1.5 फीट का रहता है। 8 से 9 इंची सूत्र का रहता है। बाकी आपका 12 इंची के करीब आपका सूत्र का रहता है, और मोम वाला 8 से 9 इंची। अभी हम इसी को राइट साइड से प्रैक्टिस करेंगे। राइट साइड से हाउ यू कैन डू इट। सो लेट बी स्टार्ट नाउ। इस प्रकार से आप देख सकते हैं कैसे अभ्यास करना है। स्लोली स्लोली इनहेल सेम। सो इस प्रकार से आप इसको क्लीनिंग करेंगे। आपने सूत्र नीति की सफाई करनी है। इस प्रकार से आपने इसको, जो मोम वाला इलाका है, मोम वाला जो सिरा है, उसको आपने ठंडे पानी से वॉश करना है, और जो सूत्र वाला जो सिरा है उसको आपने गर्म पानी से आपने सफाई करना है। सो दिस इज़ द क्लीनिंग प्रोसेस फॉर द साइनस प्रॉब्लम, माइग्रेन, अनिद्रा। इन लोगों के लिए, आपके लिए बहुत अच्छा बेनिफिशियरी है। इस प्रकार से आप इसको अभ्यास को करेंगे लाइक दिस। यू कैन सी हियर। इस प्रकार से आपने इस अभ्यास को करना है। सो इसके रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। सो आज का अभ्यास इतना ही।
नमस्ते ऑल ऑफ यू।